बिहार के मुजफ्फरपुर के ओराई थाना क्षेत्र के भरथुआ पंचायत के वार्ड नंबर 12 में बुधवार को बाढ़ पीड़ितों के लिए राहत सामग्री लेकर जा रहा वायुसेना का विमान दुर्घटनाग्रस्त हो गया। गनीमत ये रही कि इस हादसे में हेलीकॉप्टर के पायलट समेत सभी 4 जवान सुरक्षित हैं। हादसे के बाद ग्रामीण मौके पर पहुंचे और सभी जवानों को बचाकर सुरक्षित स्थान पर पहुंचाया। हम लोग जो बाढ़ है दरभंगा, सीतामढ़ी और बाकी इलाकों में, उसके लिए दरभंगा से ही लगातार रिलीफ पैकेट्स वहां से भेजे जा रहे थे और जो एयर ड्रॉप है उसके साथ ही साथ ग्राउंड लेवल पे भी सारे जो लोगों को मुहैया कराई जानी है सहूलियतें मुहैया कराई जा रही थी। उसी क्रम में इंडियन एयरफोर्स के भी 2 हेलीकॉप्टर्स कल से ही लगातार वो सॉर्टीज कर रहे थे और वो सीतामढ़ी और दरभंगा में जो आप रिलीफ मटेरियल है वो ड्रॉप कर रहे थे। उसी क्रम में एक हेलीकॉप्टर की उनको प्रिकॉशनरी लैंडिंग करानी पड़ी है। ये क्रैश नहीं, प्रिकॉशनरी लैंडिंग करानी पड़ी है उस वजह से। तो वो औराई सीतामढ़ी के जो रास्ते में, दरभंगा बेस से सीतामढ़ी के रास्ते में औराई में उन्होंने उसकी प्रिकॉशनरी लैंडिंग कराई। तो जो चारों क्रू थे वो चारों सुरक्षित हैं, किसी को कोई ऐसी मेजर इंजरी नहीं है, सारे लोग एकदम ठीक हैं। और तो उनको वहाँ से जो उनका जो प्रिकॉशनरी लैंडिंग साइट थी वहाँ से SKMCH लाया गया और उन लोगों का यहाँ पर प्रिलिमिनरी जांच भी की गई और वो अभी जो एयरफोर्स हॉस्पिटल गोरखपुर है वहाँ उनको एयरफोर्स के लोग लेकर के गए हैं। चूँकि उनके जांच और हर तरीके से चीज़ें होनी, लेकिन कोई भी किसी तरीके की कोई समस्या नहीं है। वो सारे लोग खुद से ही, आप लोगों ने भी देखा होगा, खुद से ही चल करके वो हेलीकॉप्टर तक गए हैं। सारे एकदम स्वस्थ हैं और जो हमारा रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशन है, हमारी जो एयरफोर्स के विंग कमांडर उनसे बात हुई है, वो लगातार जारी रहेगा। क्योंकि जो भी लोग आपदा से पीड़ित हैं, जैसा कि बिहार सरकार का ये मत रहा है हमेशा से कि आपदा पीड़ितों का ही पहला हक सरकार के खजाने पर है, तो हमारे ये थोड़ा सा ग्लिच हुआ, थोड़ा एक समस्या आई, लेकिन उस समस्या से अब निजात पाई जा चुकी है। और कल से हम लोग अपने जो रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशंस एयर वाले भी फिर से कंटिन्यू करेंगे। बाकी ग्राउंड ऑपरेशन जो लोगों को फूड पैकेट देना है, जो कम्युनिटी किचन चलाने, वो तो लगातार चलाए ही जा रहे हैं। तो ये ऑपरेशंस लगातार चलते रहेंगे। चॉपर में क्या कुछ खराबी आई थी इमरजेंसी? वो तो देखिए अभी हम लोग, क्योंकि वो तो बहुत ही टेक्निकल मैटर है, तो एयरफोर्स की टेक्निकल टीम आकर के वो बताएगी, वो अभी बता पाने की स्थिति में हम लोग नहीं है। हम लोग को खुशी की बात यह है कि किसी भी हमारे क्रू मेंबर को कोई समस्या नहीं हुई। सब लोग एकदम स्वस्थ, हंसते हुए खुद से पैदल चल करके आप लोगों ने देखा कि एम्बुलेंस से चॉपर तक गए और हमारे लिए अभी वही राहत की बात है। बाकी क्या समस्या थी तो एयरफोर्स की टेक्निकल टीम की जांच का विषय है, वो लोग जांच करके बताएंगे। किस एरिया में सर लैंडिंग करना पड़ा? ये औराई प्रखंड में जो स्थान है वहाँ पर उनको लैंडिंग करनी पड़ी। प्रभातखबर.com, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।